ये देखिए, ये देख रहे हैं, ये ब्रांच इस पेड़ में से टूट के गिरा है। ये बरगद का पेड़ है, इसमें से टूट के गिरा है। क्यों? क्योंकि बारिश के सीज़न में गए प्लांट का जो ब्रांचेस है वो बहुत जल्दी बढ़ते हैं, बड़े होते हैं, जिसकी वजह से इन प्लांटों को छांटना बहुत ज़रूरी रहता है। अगर नहीं छाटेंगे तो ये होगा, कभी भी ब्रांच टूट के गिर सकता है, तूफान में गिर सकता है। तो बारिश के दिनों में इन प्लांट्स को छांटना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी ग्रो करते हैं बारिश के टाइम।